हेलो दोस्तों, आप मेरा चैनल MJK मोबाइल टेक्नोलॉजी देख रहे हैं। आज मैं आपको वाइकिंग जो चाइना का मोबाइल आता है इसके रिंगर के बारे में बताऊंगा। इसका रिंगर का जंपर, अगर आपके पास कोई वाइकिंग मोबाइल आता है जिसका कि रिंगर वर्क नहीं करता और यहाँ पर सप्लाई नहीं आती, इसके लिए आपको आप देख सकते हैं ये देखिए आप ये जगह देख रहे हैं आप, यहाँ दो टिप आएंगे जिससे कि मैंने स्क्रैच कर लिया है। ये देखिए आप, ये दो जंपर यहाँ से निकलेंगे, इससे हमें रिंगर की सप्लाई मिलेगी। तो अगर आपके पास कोई इस तरीके का सेट आता है चाइना का, इस तरीके के प्लेट वाला, तो आप उसमें जंपर अप्लाई कर सकते हैं।